क्या आपने डायनासोर की आवाज सुनी? ठीक है, हम लगभग 250 से 200 मिलियन पहले के डायनासोर की आवाज सुनने जा रहे हैं। सबसे पहले जाट डायनासोर ट्राइसिक काल लगभग 250 से 200 मिलियन पहले के दौरान दिखाई दिए। डायनासोर आधुनिक पक्षियों सहित भौतिक विशेषताओं की एक विशाल श्रृंखला के साथ